हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल तरुण इलेक्ट्रॉनिक्स में। आज हमारे पास ये सारेगामा कारवा रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। इसकी प्रॉब्लम है कि ये गाना नहीं चल रहा है, इसके अंदर सारेगामा प्ले नहीं हो रहा है। ये गिर गया था, गिरने से इसके गाने बजने बंद हो गए हैं। एक बार मैं आपको चेक करा के दिखा देता हूँ दोस्तों। पहले मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। ये हमारा ऑन हो गया है, देख सकते हो, पर प्ले नहीं हो रहा कुछ भी, नथिंग। रेडियो चल रहा है, सारेगामा नहीं चल रहा है। तो इसकी क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो हम इसको देखते हैं और इसको कैसे खोलते हैं और कैसे इसको रिपेयर करेंगे। इसके अंदर कुछ बज भी रहा है दोस्तों, इसके अंदर। इसको देखते हैं दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें इसकी आगे से जाली हटानी होगी। इसके नीचे ही इसके स्क्रू होते हैं खोलने के लिए। पहले मैं इसको बंद कर लेता हूँ। मैंने इसको खोल लिया है। इसके अंदर 4 स्क्रू हैं दोस्तों, हम इसको खोल लेते हैं अभी। दोस्तों मैंने इसको ओपन कर लिया है, देख सकते हो आप। और ये मिलता है इसके अंदर, ये देख सकते हो आप। गिरने से इसका एंटीना ये जो है ये टूट गया है, यहाँ से चिपका हुआ था यहाँ पे। और ये बैटरी भी हिल चुकी है, इसकी एंटीना इसका हटा रखा है। और दोस्तों इसके अंदर आप देख सकते हो ये इसका चिप भी निकला हुआ है। इसको बाहर निकालते हैं। ये इसका पेन ड्राइव है दोस्तों, जिसके अंदर गाने होते हैं। ये यहाँ पे लगा हुआ था ये, जो कि गिरने से शायद निकल गया है। वैसे निकलना तो नहीं चाहिए था, फिर ये जैसे भी है निकल चुका है। अब इसको डाल के एक बार प्ले करके देखते हैं दोस्तों। इसको मैं प्ले करता हूँ यहाँ से। दोस्तों गिरने से इसकी पेन ड्राइव जो है वो निकल गई थी, और आप देख पा रहे हैं बैटरी भी इसकी हट चुकी है यहाँ से गोंद से, और ये भी निकल गया है। तो इसमें बस यही प्रॉब्लम थी, इसके निकलने के कारण इसका गाना प्ले नहीं हो रहा था। तो इसको अभी फिट कर लेते हैं दोस्तों। ये ठीक हो गया है, इसको मैं चिपका लेता हूँ एक बार। दोस्तों मैं इसको ग्लू गन की सहायता से
चिपका रहा हूँ। पहले मैं इसकी बैटरी को चिपका देता हूँ दोस्तों। मैंने इसे अच्छे से चिपका दिया है। अब मैं इसको भी चिपका देता हूँ दोस्तों। अब मैं इसके पेन ड्राइव पर भी ग्लू लगा देता हूँ ताकि दोबारा से ऐसा ना निकले। मैंने इस पर ग्लू लगा दिया है। इसको मैं वापस से फिट कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों मैं इस पर एक एंटीना इसका नहीं है, इस पर मैं वायर जोड़ रहा हूँ येलो कलर का एंटीना के साथ। दोस्तों हमारा फिट हो गया है, एक बार इसको टेस्ट करके देख लेते हैं।
से ही काम करा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।